क्या हुआ गाड़ी में देखो नहीं। oh, no. अबे यार पता नहीं क्या हो गया यार, बंद हो गई। गाड़ी से देखते हैं यार, चेक करते हैं, देखते हैं क्या हो गया, पता नहीं। अरे यार अभी तो मेरे को तो गाड़ी बनानी भी नहीं आती। यहाँ पे तो कोई है नहीं। अबे साइड में तो कर, देखे क्या हुआ है इसको। यार गाड़ी भी बीच में, चलो साइड में करते हैं। हाँ साइड में कर। चलो चलो। कौन सी गाड़ी लेके चालू नहीं होती है, देख तो सही से क्या हुआ है। अबे देखता हूँ यार, लेके आते मैं पेट्रोल भी सही है यार, मैंने फुल टंकी करवाई थी। गाड़ी को देखना, गाड़ी कितना पेट्रोल तो देखने दे। क्या चालू तो करो उसको, बता ही हो यार भी लेके आते हो, ये लेके आते हो जो चालू ही नहीं होती है। हम लोगों को दूर जाना है, चालू करो। अबे नहीं स्टार्ट हो रही है, पता नहीं क्या हो गया यार। से ना के नहीं आए क्या? देख। अबे पेट्रोल सही है, ना के भी आया, तू तो नहीं ना के नहीं आया है, मुझे लग रहा है पलीती, मुझे को लगता है तू ही फैला के आया है बेटा। देखते हैं अभी क्या कर। देख आगे पीछे देख यार कोई नजर भी नहीं आ रहा। देख बंदे किसी को बुला ले। क्या हुआ भाई? लगता है बाइक खराब हो गई है, प्लग खराब हो गया क्या? मैं चेक करूं क्या? भाई यार तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी यार, आधे घंटे से यहाँ पे ख्वार हो रहा है यार, कर लो यार। हाँ भाई करता हूँ। भाई तुम्हें काम तो आता है ना? अरे तेरा भाई मैकेनिक है यार, क्या बोल। ये काला चीज़ तो ऐसे ही खराब हुआ है, आधे घंटे से हम लोग को पार करे। भाई जल्दी कर, दूर जाना है। लगता है प्लग खराब हो गया, मैं चेक करता हूँ। सही कर रहा हूँ, लगता है सही हो गया। किक मार। नहीं हुआ यार। Oh no! क्या किया तुमने? ऐसे किक मार दी, उसके मुंह में वाई था, तुमने नहीं देखा? अब उसने बोला था कि किक मार दे, मेरे को अंधा तो नहीं हो गया है? वो मर जाता, फिर मर जाता तो हमारा क्या जाता? तुम्हारा क्या जाता? अभी किधर से ढूंढे दूसरा बनाने वाला? मिल जाएगा किधर से आएगा? टेंशन नहीं, अभी मिल जाएगा कोई ना। हाँ ढूंढ के लेके आओ। वैसे भी इतनी देर हो गई है, सुबह से यहाँ पे खड़े हुए, सुबह से यहाँ पे खड़े हो गए, अभी कहाँ से ढूंढ के लाएगा? अबे आ जाए कोई ना कोई, देखते हैं यार। अभी क्या देखोगे? देखते हैं यार, बनाते हैं कोई ना कोई सिस्टम, कुछ करना पड़ेगा यार। कोई तो आएगा। बीच कोई रास्ते में खड़े हुए हैं हम लोग। हाँ अबे आ रहे, कोई खबर तो कर जा। तो भाई क्या हुआ, ऐसे परेशान हो गए हो? अरे यार गाड़ी खराब हो गई यार। मेरे को गाड़ी बनानी आती है मैं, लेकिन 300 रुपया दूंगा आपसे। यार 300 रुपया ज्यादा है, 200 रुपया ले लो यार, कर लो। मैं आपकी बात रखता हूँ, पता क्या मसला है? हाँ यही तो पता नहीं चला, आप देखो ना। गाड़ी पहले स्टार्ट थी? हाँ अभी बंद हुई है। यार इसका तो पलक ही खराब है, तो इसका नया लगाना पड़ेगा। नया यहाँ से कहाँ मिलेगा यार? अभी तू मेरे को पैसे पहले दियो, लेके आओ ना किधर से, मेरे को पैसे यहाँ पे खड़े हुए हैं। पैसे मेरे को दियो। ये देखो पूरा जला हुआ है, देख। इसका पलक जल गया है, मैं आपको नया पलक लगा के दूंगा। मेरे को 300 रुपया दिए, 100 पलक का होगा, 200 मेरी मजदूरी। यार इसी में काम चला लो यार, 200 रुपये में दे रहा हूँ, नया पलक अभी कहाँ से लाए हम? चलो ठीक है, 200 रुपये मेरे को दियो, मैं आपको जुगाड़ करके दूंगा। मैकेनिक के पास आपकी गाड़ी पहुंच जाएगी। सही मैं 200 रुपये दे रहा हूँ। दे दे से ले लो भाई। सही जुगाड़ करना है। देख रहा तो हूँ।
अबे तो वायरिंग का काम है, इसलिए इसमें करंट बरंट नहीं आ रहा। मैं आपको स्टार्ट करके दूंगा, आप ले जाइयो। क्या हुआ भाई? भाई गाड़ी खराब हो गई है यार, मैकेनिक साहब आए चेक कर रहे हैं। अच्छा, कौन सा मैकेनिक है? शक्ल दो तो का मैकेनिक। अबे इसको क्या हो गया? भाई ये गधा गाड़ी चलाता है, कोई मैकेनिक नहीं है। ये लेके आए हो? मैं नहीं लेके आया था, खुद आया था, बोला मैकेनिक हूँ। चलो मैं दिखाता हूँ आपको मैकेनिक। जाओ उसके साथ। किसके साथ? आप चलो। चलो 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 भाई यार। ये लो, इसने भी बेड़ा गर्क कर दिया है बाइक का। तो क्या करूँ यार, हम कर तो दिया, मुझे फिर पता था। पैसे तो नहीं दिए आपने? इसने लिए यार पैसे भी। 200 अरे पागल तो नहीं हो आप? 200 रुपये ऐसे ही दे दिए इसको। उसके मुंह पे थोड़ी लिखा होता वो मैकेनिक नहीं है। तुझे तो पता तो होना चाहिए ना। अभी लेके जाओ गाड़ी को, कटारी को। लेके जाओ अभी। चलो आपको दिखाता हूँ आगे। हेलो गाइस, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो।